वो लाइव। ए ए यशपाल, यस सर। मैं गो लाइव नु बटन नतु दबाव्यू, जो हवे जो तू हवे जो। हाँ, वेट सेक्शन। एटले तारू यूट्यूब जो तू, त्यां सुधी अहींथी સ્ટ્રીમિંગ થાય તો 30 સેકન્ડનો ગેપ આવશે। મને મારામાં કોમ્પ્યુટરમાં લાઈવ બતાવે છે। સ્ટ્રીમિંગ વિલ સ્ટાર્ટ ઇન 20 સેકન્ડ। હા, એટલે એ જ કહું, 30 સેકન્ડનો ગેપ આવશે તો તું મને છે ને 20 સેકન્ડ રાહ જોઈને કે મને તારે ફીડબેક। એટલે અને તું 6 વાગ્યા સુધી આવો, દરેક સ્ટ્રીમિંગમાં ફીડબેક આપતો રહેજે મને। યુટ્યુબનું હું ગો લાઈવ કરું ને ત્યારે, શ્યોર શ્યોર સર। એટલે અત્યારે તું શરૂઆતનો ફીડબેક। યસ સર, નાવ યુ આર વિઝિબલ એન યસ સર, યુ આર વિઝિબલ એઝ વેલ એઝ યુ હેવ વિથ ઇક્વિપ વિથ યર હેડફોન। યા યા, આમ આઈ ઓડિબલ નાઉ? યસ સર, વેરી ક્લિયર, વેરી ક્લિયર, એન્ડ વી કેન સી ઓલ્સો વેરી ક્લિયરલી એઝ વેલ એઝ હિયર યુ। ઓકે, વેરી નાઇસ। હા યશપાલ, તું જોતો યુટ્યુબનું મને ફીડબેક આપતો, 20 સેકન્ડ જેવું થશે એટલે। યસ સર, ઓકે સર, ઓકે, લાઈવ ઇઝ વર્કિંગ સર। હા, એટલે આપણે 6 જણા અત્યારે જે છીએ અહીંયા સ્ક્રીન પર, એ દેખાય છે ને યુટ્યુબમાં? યસ સર, યસ। હા સર, યુટ્યુબ ઇઝ વર્કિંગ જોર સર। હા, ધેટ્સ ગુડ, નાઇસ, વેરી નાઇસ। યસ, હા, સો ધેટ ઇઝ નોટ ફોર અસ, ઇટ ઇઝ ફોર જનરલ ઓડિયન્સ। ઓકે, એન્ડ પીપલ આર એડમિટિંગ ફર્સ્ટ કમ ફર્સ્ટ ઇન બેઝિસ। ઓકે, ધેટ્સ ગુડ। હા હા હા, બીકોઝ વી હેવ લિમિટેશન ઓફ ઓન્લી 100 પાર્ટિસિપન્ટ્સ ઇન લાઈવ ગૂગલ મીટ। And that's okay, why that's I good. have to arrange this live streaming with YouTube, because it's where 1 lakh participants may attend. Okay. And if we consider our second year, there are 650, so nearly 600 students. And even I inquired, so in Microsoft team also, we may only include nearly 250. And other invited guest participants do not, may not have Microsoft Teams in, like Tripathi sir, because okay, he is okay. on the at the age of 82. And I will record the whole program session wise. So this is yeah, our. હા, સો દેટ વિલ બી અવર લાઈફ ટાઈમ રેકોર્ડ ફોર બીવીએમ કોલેજ। એન્ડ ઓલ્સો એડિશનલી વોટ એવર સ્ટ્રીમ વી આર પબ્લિશિંગ, દેટ ઇઝ ઓલ્સો સ્ટોર્ડ ઇન માય ગૂગલ ડ્રાઈવ ઇન યુટ્યુબ સર્વર। I think in BVM history we are doing such a for first time perhaps, if I am not wrong, and this is the effective use of technology, yeah, and transformation transformation of India, so this is positive use of technology for sake of the society, for the world। So still we have 9 minutes, so we will wait for all the should join. Yeah, no issue.
वेलकम रोहित सर. हेलो फलस भाई. हाँ वेलकम सर. पची आ हूँ पची मारो माइक अने वीडियो बने म्यूट करी दी सब भाई. हाँ दवें भाई सरस संभाई. हाँ वेलकम हार्दिक साहब. हाँ साहब नमस्ते अने आपने खूब खूब शुभेच्छाओ तमाम स्पीकर दवे साहेब त्रिपाठी साहेब वंदनाबेन केतन भाई जानी साहेब. आप लोगों ने जान माटे हमारा हेड ऑफ द डिपार्टमेंट एकेडमिक डीन माननीय श्री जॉर्ज साहब आपरी साथे जोड़ाई गया छे. डॉक्टर जॉर्ज साहब गुड मॉर्निंग नाइस टू मीट यू ऑल. गुड मॉर्निंग एंड नाइस टू मीट यू ऑल. सर आ हार्दिक साहब छे ने ए आपरे एसीपीसी માં કામ કરે છે અને પ્લસ જીઈસી માં છે અને આ રોહિત દવે સાહેબ છે એ જીએસએફસી માં મેનેજર હતા અને વર્ષોથી. રોહિત સાહેબ તમારા મુખે તમારું જોર્જ સાહેબ ને જરા કહેશો. અમારા હેડ છે આ જોર્જ સાહેબ. બેઝિકલી આઈ એમ એ કેમિકલ એન્જિનિયર ઇન એમબીએ એચઆરએમ. આઈ વોઝ અ મેનેજર ઇન જીએસએફસી ગુજરાત સ્ટેટ ફર્ટિલાઇઝર્સ એન્ડ ફોર્ચ્યુનેટલી ગુજરાત સ્ટેટ જીએસએફસી હેઝ સેન્ડ મી ફોર ટેકનિકલ એન્ડ નોન ટેકનિકલ લેક્ચર્સ ટુ એક્રોસ ઇન્ડિયા in few countries of Europe and I am privileged and I am thankful to your college that you have invited me and giving me the opportunity to share my knowledge about this very fantastic topic. Thank you sir. And thank you George sir. Dave sir ne aaj tak kareeban 1000 plus session diye honge jo technical non technical chemical society refrigeration society और आईएसटी वुमन विंग वो काफी सारे टॉपिक. अभी NITTR भोपाल के भी एक प्रोग्राम में सर ने वुमन इज ग्रेट टॉपिक पे वक्तव्य दिया. उनको डीएसपी ऑफिस गांधीधाम मोरबी राजकोट काफी जगह पे वो मार्च में फिजिकल प्रोग्राम पुलिस ट्रेनिंग में करके आए सर. तो दैट वाज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर हिम टू ट्रेन द पुलिस मैन रिगार्डिंग द सेफ्टी. सो सर इज वर्सेटाइल स्पीकर. आई थिंक बहुत ही कम स्पीकर ऐसे होंगे जो मोटिवेशनल भी होंगे टेक्निकल भी होंगे और इतने सारे डाइवर्सिटी टॉपिक पे जो सेशन देते हैं. तो फलेश सर हमारे बहुत ही अच्छे मित्र हैं तो उनकी एक सोच थी कि हमको ऐसे स्पीकर चाहिए कि और दिलीप जानी सर भी बहुत ही अच्छे दोस्त हैं हमारे. तो फलेश सर अभी रूट है सबका रूट फलेश सर के थ्रू आता है. तो फलेश सर हमारे लैंको मोरबी के भी सर हमारे वो साथी मित्र सीनियर है और बहुत ही अच्छे एक दोस्त रहे. उनका टेक्निकल एजुकेशन में सर बहुत ही सारे दोस्त बनाए सर ने. ओके ओके वेरी गुड. सो देवे साहब वेरी नाइस टू मीट यू. आई मीन यू नो सच एन इल्यूमिनरी हु हैज गॉट अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस इन दिस फील्ड. सरकार का प्रोग्राम भी था पर वो 3 बजे एक प्रोग्राम था पर सर ने उसको पोस्टपोन कर दिया कि नहीं मुझे फुल डे आज बीवीएम के साथ ही रहना है. तो ऑन रिक्वेस्ट ऑफ यस सर. Yes, sir. Definitely, Hardik bhai, Halesh bhai, and Dr. George. Really, I am by heart. I am thankful to you. Thank you. By the way, we are extremely thankful to you for sparing your valuable time for BVM students now. Thank you, sir. Sir, by the time, apne sabse bujurg 82 years, yes. Mananiya Shri Ajit Tripathi sir, he is the author of the book Human Values, yes. Which we are conducting in our course. तो वो त्रिपाठी सर हमारे बीच में आ गए हैं सर. सर त्रिपाठी सर ये हमारे माननीय डॉक्टर जॉर्ज सर है. ही इज हेड ऑफ द डिपार्टमेंट इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग एंड ही इज एकेडमिक डीन इन बीवीएम इंजीनियरिंग कॉलेज. तो त्रिपाठी सर नमस्ते. त्रिपाठी सर कैन यू हियर. आपको नमस्ते हाँ? कर रहे हैं नमस्कार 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 सर. हम आपका मैं आपका बच्चे जैसा हूँ. आपका चरण वंदना गुरु वंदना करके आपको शुक्रिया अदा करता हूँ और हमारे सर भी करते हैं कि आप बीवीएम कॉलेज के लिए आप हमारे साथ जुड़े. बहुत बहुत धन्यवाद अच्छी अच्छी बातें कहने के लिए. खुशी होती है. और खासकर आपने जो शब्द इस्तेमाल किया कि आप मुझे गुरु के रूप में देख रहे हैं तो yes. आज गुरु पूर्णिमा का दिन है. बड़ा yes, शुभ sir. दिन है. तो हम yes. लोगों के लिए हम सभी अपने गुरुओं को याद करें और उनका स्मरण करें कि उन्होंने हमें कितना जीवन जीने की राह दिखाई आगे बढ़ने का तरीका सिखाया. हाँ और हमारी आज की जो मीटिंग होगी ना सर सबसे बड़े बुजुर्ग 82 ईयर्स ओल्ड आप ही होंगे सर गुरु हमारे. Sir, you are still active as a guru, no? Wonderful.
त्रिपाठी साहब मारा वंदन रोहित दवे सर आपने आपने वंदन मारू छु रोहित साहब हिंदी में हिंदी में ओके त्रिपाठी साहब मेरा खूब खूब वंदन आई एम रोहित दवे बेसिकली आई एम ए एक्स मैनेजर ऑफ गुजरात स्टेट फर्टिलाइजेशन केमिकल लिमिटेड बड़ोड़ा एंड इंटरनेशनल मोटिवेशनल स्पीकर एंड सॉफ्ट स्किल ट्रेनर आज आपको सुनने का जो मौका मिला है इसे मैं मेरी धन्य पल समझता हूँ मेरा वंदन त्रिपाठी साहब मेरा वंदन नमस्कार मुझे लगता है त्रिपाठी सर को सुनने में दिक्कत हो रही है हाँ थोड़ी अब उम्र का तकाजा है हाँ तो सर आप अपना ये वॉल्यूम जो बोले ना तो फुल क्योंकि जोर से बोले वो आपको थोड़ा कम सुनाई दिया रोहित सर का भी तो ये आप आपके जो साथ में है ना उनको रिक्वेस्ट करें वॉल्यूम थोड़ा बढ़ाएं थोड़ा फुल कर दीजिए फुल वॉल्यूम हाँ आप सुनाई दे रहा बिल्कुल साहब जी रोहित साहब फरीसी बोलो ना हिंदी में क्योंकि साहब ने संभव नहीं आप हिंदी अंग्रेजी दोनों में हम लोग बात कर सकते हैं वो तो नहीं रोहित सर वो एक्चुअली स्टार्टेड गुजराती सो आई रिक्वेस्ट हिम टू स्पीक इन हिंदी ओके ओके डन डन आपको जिस भाषा में सुविधा हो आप प्लीज उसी में बोलें त्रिपाठी साहब आप हमारे गुरु हैं आज गुरु पूर्णिमा के दिन हम सब आपको वंदना करते हैं और आपके सुनने के लिए हम लोग बेकरार है बेताब है और इट इज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर अस टू लिसन ए पर्सन एंड प्रेस्टिजियस फैकल्टी लाइक यू वी आर प्राउड ऑफ यू सर दैट यू हैव रिसीव्ड अवर एक्सेप्ट अवर इनविटेशन ऑफ बीएम कॉलेज बेसिकली आई एम ए केमिकल इंजीनियर एंड एमबीए आई एम ए एक्स मैनेजर ऑफ जीएसएफसी गुजरात स्टेट फर्टिलाइजर्स एंड केमिकल लिमिटेड एंड आई हैव गिवन द अपॉर्चुनिटी फ्रॉम माई कंपनी टू गिव मोर टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल लेक्चर्स in across India and few countries Europe and I need always blessings a person like you thank you very much sir okay now according to my computer time it is sharp 10 yeah. 10 okay and actually according to this Google Meet 32 participants are there with us and let me check in YouTube there are 5 viewers in the YouTube also so to continue and to follow our schedule I should start yes. officially yes. so now I request everyone to mute their mic official program I am starting hamare sare Birla Vishwakarma Mahavidyalay ke फैकल्टी प्रोफेसर हमारे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जो अभी हमारे साथ में उपस्थित है माननीय डॉक्टर पी एम जॉर्ज सर उनका आशीर्वाद है हम पर और हमारे माननीय आदरणीय प्रिंसिपल डॉक्टर इंद्रजीत पटेल सर सो ही इज विद इन 5 to 10 minutes ही विल बी विथ अस बिकॉज हमारे कार्यक्रम में कॉलेज में एक दूसरा कंप्यूटर डिपार्टमेंट का कार्यक्रम हो रहा है जिसमें भी वो इनिशियल स्टेज में दो शब्द कहने वाले हैं आशीर्वचन कहने वाले हैं इसलिए वो अभी 5 to 10 minutes में वो हमारे साथ ज्वाइंट होने वाले हैं तब तक जॉर्ज सर को हमने बुलाया है तो सबसे पहले हम बिरला विश्वकर्मा महाविद्यालय BVM इंजीनियरिंग कॉलेज फर्स्ट एस्टैब्लिश्ड कॉलेज इंजीनियरिंग कॉलेज इन द गुजरात in 1946 and it our institute has an historical history and it is relevant with the Sardar Vallabhbhai Patel Bhai Kaka Bhikha Kaka and for that everybody must have to go through the history of this college and recently since long we are an autonomous college only autonomous college institute in the Gujarat first autonomous college in the Gujarat and we are the premier institute in our class we are providing our best services and you may visit our site for our vision mission and other activities
and we have a strong alumni support from 1946. And so, with this brief, I start the program with Prarthana, Vandan Prarthana. Abhi mute hai ki nahi? Tripathi sir, so you have to mute. Yes, I am muting. So now I am starting with Prarthana. So I am playing Prarthana first. सबको सुनाई दी ना? नहीं सुनाई दिया, आप प्रार्थना करिए ना। मैंने हाँ, तो मैंने क्योंकि ऑडियो लगाया था इसमें, डेस्कटॉप ऑडियो। ओके, कुछ हुआ नहीं, आप करिए, यू डू इट। ओके, सो आई एम रीडिंग द प्रार्थना। क्योंकि मैंने डेस्कटॉप ऑडियो शेयर किया लेकिन वो हुआ नहीं, तो मैं प्रार्थना करता हूँ। सभी लोग अपनी जगह पे ये प्रार्थना में मन से हमारे साथ जुड़े। ओ असतो मा सत गमय तमसो गमय। हे परम कृपाणु परम पिता परमेश्वर, आप इस समग्र सृष्टि के जन्मदाता एवं पालन करता है। हम सब आपकी संतान है, हम आपकी सर्वश्रेष्ठ रचना है। हमको आपने अभूतपूर्व शक्तियां दी है जिसका योग्य यथार्थ उपयोग करना, सदुपयोग करना आप हमें सिखाएं। आज हम यह संकल्प करते हैं कि हम आपकी दी हुई वरदान स्वरूप शक्तियों का इस जगत की और हम सब की भलाई के लिए सदुपयोग करेंगे। आप हमें आशीर्वाद दें कि हम आपकी दी हुई इन वरदान स्वरूप शक्तियों का कभी भी गलत इस्तेमाल ना करें और आपकी कृपा सदा हम पर बनी रहे। ओम असतो मा सत्गमय तमसो मा ज्योति गमय मृत्योहो मा अमृतम गमय। अस्तु। नाउ आफ्टर एन इटर्नल प्रार्थना आई वुड लाइक टू इनवाइट आवर ऑनरेबल हेड ऑफ द डिपार्टमेंट माननीय डॉक्टर पी एम जॉर्ज सर, एंड ही इज द हेड ऑफ द मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट एज वेल एज एकेडमिक डीन ऑफ द बीवीएम इंस्टीट्यूट, बीवीएम इंजीनियरिंग कॉलेज।
सो मैं जोर सर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो अपने आशीर्वचन दें हम सबको। थैंक यू प्रोफेसर वोरा, थैंक यू वेरी मच। रेस्पेक्टेड प्रिंसिपल सर डॉक्टर अय्यन पटेल, रेस्पेक्टेड त्रिपाठी सर, रेस्पेक्टेड रोहित देवे सर, प्रोफेसर एफ आर वोरा कोऑर्डिनेटर ऑफ दिस प्रोग्राम, फैकल्टी मेंबर्स, वेरियस अदर एक्सपर्ट स्पीकर्स, ऑल पार्टिसिपेंट्स, लेडीज एंड जेंटलमैन, अ वेरी गुड इवनिंग, गुड मॉर्निंग टू यू। इनफैक्ट यू नो व्हेन वी थिंक अबाउट दिस प्लैनेट इज फॉर ऑल लिविंग थिंग्स। God has created the planet with everything for the living things. Human beings are custodians and should preserve the planet. That is why we talk of sustainable development. In order to ensure that the planet is protected, certain values or virtues need to be inculcated into the budding engineers for coexistence. Values are primarily ethical, social, and subjective. Therefore, there are strong dispositions of human behavior than concepts with less heavy emotional weightage. Human values like truth, love, right conduct, peace, etc., goes into a good character. And this character development is important to understand in the wider social and human context, the impact of every chosen profession on the society at large. Our learned speakers like Professor respected Tripathi sir, respected Rohit Dave sir, and other expert speakers, they would shed more light on the human values, and I hope that you will be benefited by this program. Thank you very much. आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गुरु वंदना में आप भी हमारे सीनियर हैं, इसलिए हम सब आपको भी प्रणाम वंदना करते हैं, और सारे जो स्टूडेंट्स भी हमारे साथ हैं उन सभी के आप हेड ऑफ द डिपार्टमेंट और एक सीनियर की तरफ से भी गुरु है। और मैं अभी राह देख रहा हूँ इंद्रजीत पटेल सर, हमारे माननीय प्रिंसिपल। तब तक मैं सारे लोगों को शुक्रिया अदा करता हूँ। सर यू मे कंटिन्यू बिकॉज इंद्रजीत पटेल सर इज प्रोग्राम बिजी विथ कंप्यूटर डिपार्टमेंट। Okay. Please continue. In fact, sir, it's for the audience, you know. In fact, there is a small correction in what Professor Vora said. You know, the colleges started in 1948, not in 46. Sorry, sir. Say mistake. This college, you know, that was started with the grace of our Iron Man of India, Sardar Vallabhbhai Patel, Mahatma Gandhi, and you know, Birla, Ghanshyam Bhai Birla. They donated around 25 lakhs those days, and the college was started in the rural area, and this is one of the best model for the rural development. And if you see the history of the college was one of the prominent institution in Gujarat, and you know this prominence we have translated into autonomy along with the World Bank assistance. We got a lot of World Bank assistance under EQIP 2 and 3, and these World Bank assistance was one of the major reason for our transformation into an autonomous institute, and I am very grateful to the our management for you know taking this institute to greater heights. And also I had an opportunity to act as the convener for autonomy, and we got autonomy in 2015 onwards, and we are autonomous right now. Of course we are attached with the affiliated to the Gujarat Technological University, but still however we have all the academic freedoms, including a system of deans, you know, who are dealing with the academic requirements, the administrative requirements. Later on, we created our own academic council along with all the curriculum that is required for ensuring that the right teaching learning process is taking place in DTM. In that context, we went for all the academics and other activities, and we are synchronizing it right now. BVM is on the path of going for the NAC accreditation as well. In addition to that, the MBA accreditation process is on for all the departments who are eligible for that. So these processes are continuously going on, and in the teaching learning process and other activities are concerned, we are one of the most leading institute of Gujarat state that is obviously represented by the students and the
you know, outcomes that are coming out of this institute. So in that context, and I am very happy to be in this institute because I am here for the last 35 years. So I joined this institute since 86 and I am here. And I am proud to be part of this system, and I feel that, you know, I could contribute a little bit for the growth of the institute. I am very proud to be part of this great institute, which was founded by stalwarts like, you know, Sardar Vallabhbhai Patel. So we are very proud to be part of it. So this is what is a small history about this institute. Thank you very much. Thank you, sir, for nice blessing words and as well as history and correcting my mistake also. So now, sir, it is humble request to Tripathi, sir. As our principal, sir, is busy with our second computer department BVM program. So he will definitely join. So by the time, according to our schedule, we have to strictly follow the schedule, because we have limited time spared to each expert. And so we will start, because it is 10:14. So we will start the Tripathi sir lecture, and when principal sir will join, we will interrupt you for 2 minutes. Are you agree, sir, Ajit Tripathi sir? Sir, mic mute, aapka mic mute hai. Tripathi sir, aap mic unmute kare. એક બીજા ભાઈ છે, એને મદદ કરે છે, આસિસ્ટ કરે છે, એજેડ છે ને, એટલે એમને થોડી તકલીફ પડે છે. યસ, નાવ યુ આર Unmute. Tripathi, sir. Okay. It needs my better half to make me speak. Thank you all very much for inviting me. And I'm so happy to learn about your college, especially the inspiration behind it coming from great leaders like Sardar Vallabhbhai Patel, Mahatma Gandhi and others. In fact, most of the institutions, particularly pre-independence institution in India, were started by such people. I'm especially happy because my university, Banaras Hindu University, was also started with idealistic motives by another great visionary of modern India, Pandit Madan Mohan Malviya. I have grown up in that campus. I have spent my whole life in that campus. And therefore, it is good to be interacting with people who come from similar backgrounds. मैं सबसे पहले आप सभी को धन्यवाद इस बात के लिए देता हूँ, इंडिपेंडेंस इंस्टीट्यूशन आपने ह्यूमन वैल्यूज जैसे सब्जेक्ट को अपने पाठ्यक्रम में शामिल किया और उसे शुरू करने के लिए ये सेमिनार ऑर्गेनाइज किया. आज से 30 साल पहले जब मैं भी कुछ ऐसा ही प्रयास कर रहा था, तो ज़्यादातर इंजीनियरिंग के लोग इस विषय को अनावश्यक समझते थे कि इतनी सारी नई नई डिस्कवरीज हो रही हैं, हमें उनकी बात करनी चाहिए और ये ह्यूमन वैल्यूज़ क्या है, इसका क्या महत्व है, इसके बारे में सबको संदेह था. लेकिन बड़ी खुशी है कि आज कई जगहों पर इस तरह के कोर्सेज ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं और इसके महत्व को समझा जा रहा है. तो इसलिए आज मैं अपने आप सभी के साथ अपने विचार शेयर करना चाहूँगा ह्यूमन वैल्यूज़ के ऊपर, या मानव मूल्य कहें. देखिए, हिंदी में या अपनी भाषा में बोलने का एक असर दूसरे तरह का होता है. मेरे एक परिचित और मेरे अग्रज हिंदी के बहुत अच्छे विद्वान थे, उन्होंने मूल्य परक शब्दों का एक विश्वकोश पब्लिश किया आज से 10 साल पहले. उसमें हर एक शब्द पर 3-3 पन्ने, 4-4 पन्ने लिखे हैं, जैसे दया क्या है, क्षमा क्या है. तो उन्होंने अपने उसकी भूमिका में लिखा है कि शब्दों का एक अर्थ होता है, मीनिंग होती है, स्ट्रेट मीनिंग, वर्ड मीनिंग. फिर उसके पीछे एक भाव होता है जिसे बहुत बौद्धिक तरीके से सफाई से कहा नहीं जा सकता, लेकिन हम सब उसका अनुभव करते हैं. और तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण चीज़, शब्दों की आत्मा होती है. अंग्रेजी में मीनिंग हम लोग समझ लेंगे,
कुछ हद तक भाव भी समझ सकते हैं, लेकिन भाव और आत्मा की गहराई अपने आप समझने के लिए अपनी भाषा में ही बात करनी होती है। मैं भी पहले अंग्रेजी में ही लिखता पढ़ता था, लेकिन अभी कुछ दिनों से मैं हिंदी में बातचीत कर रहा हूँ, इसीलिए कि मैं सोचता हूँ कि मैं अपनी बात ज़्यादा सफाई से कह सकता हूँ और शायद मेरे सुनने वाले लोग जो ये भाषा जानते हैं वो भी शायद अच्छी तरह से समझ पाएंगे, इसलिए मैं हिंदी में बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। सर, सर त्रिपाठी सर, हमारा सदनसीब है हमारे इंस्टीट्यूट के प्रिंसिपल सर माननीय आदरणीय डॉक्टर इंद्रजीत एन पटेल सर, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आपकी प्रस्तावना बहुत बढ़िया रही और मैं इंद्रजीत पटेल सर को पिन करता हूँ और उनको हमारे प्रिंसिपल सर को रिक्वेस्ट करता हूँ कि उनके आशीर्वचन हम सबको दे, तृप्त करे। नमस्कार एंड गुड मॉर्निंग टू वन एंड ऑल प्रेजेंट ऑन दिस वेरी ब्यूटीफुल मॉर्निंग ऑफ वेरी होली एंड पीसियस डे ऑफ गुरु पूर्णिमा। सो मैं आप सबको सादर वंदन और प्रणाम करता हूँ। आई फील प्राउड एंड ऑनर्ड टू बी विथ ऑल ऑफ यू on the occasion of very important webinar organized on the topic human values in education. And we are lucky that we have a team of very learned and experienced professors, including Professor Tripathi ji, to guide us and provide the fruitful information how human values play its strategic role in education system. I remember during 2001, MHRD AICT has given mandate to celebrate entire year on a theme of human value in technical education, and various type of national webinars, seminars, conferences, one conventions of IST and IEI, they have been organized on this theme, human value in technical education. Education deals with many terminology, philosophy, principle, laws, techniques, whether it is a conventional education, professional education, or higher education. But human values and human engineering plays a very vital role so far as a sustainable development, sustainable growth of any individual, department, organization, sector, or nation at large is concerned. Merely enjoying a conventional dish of food never serves the purpose. Whether it is Gujarati dish or North Indian dish or South Indian dish, there are many add-on things which improves, which adds the value in terms of the distant look, the taste, the nutrition values, and subsequently to the joyness of a person who is enjoying that particular dish. Similar way, the values plays a very vital role so far as the teaching learning process or professional career is concerned. We work with a vision to produce globally employable innovative engineers with the core values. The core values reflect the phrase of human value in education. The discipline on the campus, off the campus, the discipline in teaching learning activities, the discipline in appearing for the evaluation and assessment, the discipline in appearing
for the placement or for the competitive exam and discipline in our professional careers should be imbibed right from the instance or right from the point when we take a first breath on this mother globe. The values are inculcated by our parents, by our grandparents during the premature and early age of the childhood. Then we are nurtured by our primary teachers, secondary teachers, and slowly and gradually a stage or an ecosystem is built that we are mature enough to take advice, to take suggestions, to take some directives, to take some mentorship from the professors at the college or the institution levels. We are in the college or the institutional system doesn't mean we do not require such inclinations toward the values in education and values in our life, because it is the only parameters, it is the only thing which will add to your sustainable career growth, whether you are going for the higher studies, whether you are going for the self-employment, or whether you are going to be engaged by some organizations or industries. So this is really a very, very important workshop organized by Professor Vora and his team. And we are lucky that a very learned and deeply involved Professor Tripathi is with us, and I have learned, gone through his many articles and papers during the course of my time in this education system. Even I have, if I'm not forget, I have met him at one of the highest national convention also. Exactly, I am remembering him. So throughout the day, the professors, the mentors who have spent their time in such dedicated activities will motivate us, will mentor us. So I request all the students and faculties to take advantage of all entire workshop in a very holistic way, so that we can spread this to our colleagues, to our department, to our institutions, whatever we have gained from this one full day workshop. So I congratulate Dr. Haresh Vora, his team, and all the experts who have spared their valuable time for this Birla Vishwakarma Mahavidyalaya. So once again, I welcome you all, and I will let me pray to God that we all are coming out of this particular pandemic and we live our normal life. May God bless all of us for a better future. Thank you, Professor Vora. Thank you, Professor Jolt, and entire team of Bikaner Engineering Department. Thank you very much. बहुत बहुत शुक्रिया सर. हमने आपको जुड़ने से पहले गुरु वंदना का भी कार्यक्रम किया था, तो आप हम सभी के और संस्था के एक हमारे सीनियर है, हमारे गुरु है, इसलिए हम सब आपके चरणों में नमस्कार करते हुए आपकी भी गुरु वंदना करते हैं. और हमने हमारे बीच के सबसे बड़े बुजुर्ग जो 82 इयर्स के त्रिपाठी साहब है, उनकी भी गुरु वंदना की थी. और आप कार्यक्रम की वजह से व्यस्त थे, इसलिए हम सभी लोग आपको नमस्कार प्रणाम. और आपके आशीर्वचन जो आपने हमें कहें, उससे हम धन्य हुए, तृप्त हुए. तो अभी वापस मैं त्रिपाठी सर को अपना टाइम देखते हुए शेड्यूल को फॉलो करना है, तो उनको मैं नम्र विनंती करता हूँ कि आप अपना वक्तव्य शुरू करें. और बाकी के सब लोग, सर मैंने आपका माइक म्यूट किया था बीच में, हमारे प्रिंसिपल सर बोले थे तो इको इफेक्ट रोकने के लिए. यस सर. ठीक हो गया? यस सर. वोरा जी, एक छोटी सी चीज, मेरी घड़ी के हिसाब से अभी 10:30 बजे हैं, 10:30. अब तक मुझे कंटिन्यू करना चाहिए? मैं इधर शेड्यूल देख के एक सेकंड बताता हूँ आपको. 11:15 को हमको ब्रेक देना है, 11:15 को. अच्छा, तो थोड़ा आप ज्यादा टाइम शायद ले सके तो हमारे नेक्स्ट जो सेशन सुरेश पटेल सर जो भी हमारे बीच में है उनका, क्योंकि थोड़ा कट हो जाएगा, तो आप दोनों को म्यूचुअली मतलब ये समझना है. तो 11:15 के पहले हमें खत्म करना है ये ना? 11:15 को, हाँ, थोड़ा 5-10 मिनट वेरिएबल चलेगा सर.
क्योंकि उनको, हाँ उसलिए क्योंकि हमारे साथ एक योगेश भाई उपाध्याय सर जो है वो अनफॉर्चुनेटली उसको एक पर्सनल एंगेजमेंट है तो, और उसके थोड़े इश्यू है तो वो आज नहीं जुड़ेंगे, तो सुरेश सर को मैंने रिक्वेस्ट किया था, दोनों सेशन वो लेने वाले हैं, वो हमारे बीच में अभी भी है, तो थोड़ा 5-10 मिनट वेरिएबल चलेगा। नियरली टारगेट आई एम गिविंग यू 11:15 11:15 नियरली। दोस्तों मैं बात कर रहा था कि हम ह्यूमन वैल्यूज की बात करते हैं, तो ह्यूमन वैल्यूज की बात ह्यूमन बीइंग्स के लिए है, इसलिए हम सभी, खासकर मैं स्टूडेंट्स को एड्रेस करके कहना चाहता हूँ कि जो भी हम क्लासरूम में इंजीनियरिंग की बातें आपको पढ़ाते हैं बताते हैं, इस उद्देश्य से बनाते हैं, इस तरह से आपको देखते हैं कि आप इंजीनियर बनने वाले हैं, देश के भावी इंजीनियर बनेंगे, महत्वपूर्ण योगदान देंगे समाज में। थोड़ा उससे हट के जब हम ह्यूमन वैल्यूज़ के बारे में बात करेंगे तो हम आपको एक ह्यूमन बीइंग की तरह देख रहे हैं, और मेरा मानना है कि एक अच्छा इंजीनियर होने के लिए एक अच्छा इंसान होना भी उतना ही ज़रूरी है। जब दोनों का मेल होता है तभी सुख मिलता है इंजीनियरिंग का। तो इसलिए अगर आपको एक इंसान के रूप में देखें तो ह्यूमन वैल्यूज़ का अर्थ क्या होगा? वो अर्थ होगा कि जो ह्यूमन वैल्यूज़ के व्यक्तित्व में और उसके जीवन में वैल्यू भरता है उसे हम ह्यूमन वैल्यू कहेंगे। तो मेरी एक सिंपल सी डेफिनेशन है ह्यूमन वैल्यूज़ की, यही होगी कि वो क्वालिटीज़, वो गुण, वो सद्गुण, वो अच्छाइयाँ जो हमें इंसान बनाती हैं, एक हमें सच्चा इंसान बनाती हैं, अच्छा इंसान बनाती हैं, उनकी चर्चा, ह्यूमन वैल्यूज़ की चर्चा होगी, जिसे मैं अपने शब्दों में नैतिक और मानवीय मूल्यों की चर्चा कहना चाहूँगा। ये जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि जब हम पैदा होते हैं तो हम एक बायोलॉजिकल बीइंग होते हैं, आई एम पार्ट ऑफ ए स्पीसीज कॉल्ड ह्यूमन। लेकिन सच्चा इंसान बनने के लिए हमारा सांस्कृतिक विकास होता है, हमारी सभ्यता का विकास होता है, और तब हम विकसित होकर एक अच्छे इंसान बनते हैं। ये प्रक्रिया नहीं हो रही है हमारी संस्कृति में, भारतीय संस्कृति में शिक्षा का यही अर्थ था कि कैसे आदमी को इंसान बनाया जाए, कैसे उसे सभ्य बनाया जाए, कैसे उसे सुसंस्कृत बनाया जाए। पर आज जो स्पेशलिस्ट बनाने की, इंजीनियर बनाने की, मैनेजमेंट बनाने की, लॉयर बनाने की, डॉक्टर बनाने की शिक्षा हो रही है, उसे हमें सिर्फ एक स्पेशलिस्ट के रूप में बनाया जा रहा है। एक कैसे इंसान अच्छा बने ये बात शायद सोच ली जाती है कि ये तो हो ही जाएगा, इसको बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो पूरी नहीं हो रही है। मैं बात, और ह्यूमन वैल्यूज़ की बात जब अपने इंसान की बात होती है तो खाली बुद्धि से ही नहीं बात होती, भावनाओं से ही बात होती है। इसलिए मानव मूल्यों की चर्चा फिलॉसफी में भी होती है, एथिक्स फिलॉसफी का एक ब्रांच है, साहित्य में भी होती है, कविताओं में भी होती है। तो मैं इस बात से आपको एक ध्यान, एक अच्छे शायर का मैंने हाल ही में सुना, वो आपसे शेयर करना चाहूँगा। वो लिखते हैं, यूं तो रहा है सदियों से इंसान का वजूद, दो द मैन हैज़ एग्जिस्टेड ऑन दिस प्लानट फॉर सेंचुरीज, मे बी थाउजेंड्स ऑफ सेंचुरीज। यूं तो रहा है सदियों से इंसान का वजूद, पर निगाह आज भी तरसती है एक इंसान के लिए, निगाह आज भी तरसती है एक इंसान के लिए। वो कौन सा इंसान है जिसके लिए इस शायर की निगाह आज भी तरस रही है? वह एक अच्छा इंसान है। उसका कहने का मतलब है कि मैं उस इंसान को ढूंढ रहा हूँ जो सच्चे अर्थों में पूरे रूप में इंसान बनता है। तो ह्यूमन वैल्यूज़ वो हैं जो हमें अच्छी इंसान बनाती हैं, पूर्ण रूप से इंसान बनाती हैं और सच्चा सही इंसान बनाती हैं। इनको, उन अच्छाइयों, उन सद्गुणों को, उन वर्च्यूज़ को हम ह्यूमन वैल्यूज़ कहेंगे। इनको दो कैटेगरीज में मोटे मोटे बांट सकते हैं। एक को कहेंगे एथिकल वैल्यूज़, नैतिक मूल्य, और दूसरे को कहेंगे मानवीय मूल्य, जो भावनात्मक हैं, भावनाओं से जिनका उदय होता है। नैतिक मूल्यों की बात हम अपने बुद्धि विवेक से, विचार से, विमर्श से, एक फिलोसॉफिकल डिस्कोर्स से पैदा करते हैं, लेकिन ह्यूमन वैल्यूज ऐसी होती हैं जो भावनाओं से आती हैं। तो ब्रीफली पहले इनकी चर्चा कर लें ताकि क्लियर हो जाए कि ह्यूमन वैल्यूज से मेरा संदर्भ क्या है, मैं किस बात की चर्चा कर रहा हूँ।
तो अगर आज हम एक लिस्ट बनाएं कि हम अपने देशवासियों में, अपने विद्यार्थियों में वो उनको किन नैतिक मूल्यों को देखना चाहेंगे, किन इच्छाइयों को देखना चाहेंगे जिनसे कि वो एक अच्छे इंसान बनते हैं, तो मैं संक्षेप में उन्हें 5 कैटेगरीज में रखना चाहूँगा आपके सामने। पहली चीज़, और ख़ासकर इसलिए उनको मैंने चुना है कि इनकी कमी आज बहुत दिखाई देती है, ये होने चाहिए एक अच्छे इंसान में लेकिन दिखाई नहीं देते हैं, नहीं, इसलिए इनकी पीड़ा अधिक होती है। शायद इसीलिए उस इंसान ने कहा है कि निगाह आज भी तरसती है एक इंसान के लिए, क्योंकि ये वैल्यूज़ नहीं है हमारे। पहली चीज़, मामूली बातें सब आप जानते ही हैं, पहली चीज़ ईमानदारी और इंटीग्रिटी, एक और शब्द यूज़ करूँगा सत्यनिष्ठा। ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, इंटीग्रिटी, इन सब का भाव अर्थ करीब करीब एक ही तरह का है। तात्पर्य क्या है? ईमानदार आदमी किसको कहेंगे? पहली बात, जो सच बोलता है, जो दूसरों को भ्रम में नहीं डालता, जैसा चीजों को देखता है समझता है वैसे ही कह देता है, तोड़ मरोड़ के नहीं कहता, कुछ कहता है कुछ छिपा देता है, ऐसा नहीं करता। आज अगर टीवी डिस्कशंस में आप सुने तो हर पार्टी वाला ये करता है, अपने पक्ष की बात कहेगा, दूसरे की नहीं करेगा, बातों को इस ढंग से प्रस्तुत करेगा कि सब बहुत अच्छा हो रहा है, विपक्षी पार्टी वाला प्रस्तुत करेगा कि सब बेकार है। तो दोनों ही सच नहीं बोल रहे हैं, बोल भी रहे हैं तो पूरा सच नहीं बोल रहे हैं। तो सच बोलने का मतलब है हम पूरा सच बोलें, किसी को भ्रम में न रखें, किसी को व्यवहार में किसी को धोखा न दें, जहां बोलना चाहिए वहां चुप रह जाना ये भी बेईमानी है, खासकर जब किसी का नुकसान हो रहा हो। कई बार ऐसा होता है कि कौन बोलने जाए, आवाज उठाओ फंस जाओगे, ये भी बेईमानी है। एक जनरल इसमें कहेंगे जो अर्ध सत्य है और सत्य है, इसमें हमें फर्क करना चाहिए। कभी कभी अर्ध सत्य जो है वो ज्यादा घातक होता है असत्य बोलने से, असत्य बोलता है तो हम पकड़ लेते हैं, लेकिन अर्ध सत्य बोल रहा है, आधी बात सच कह रहा है आधी छुपा दे रहा है, उसे पकड़ना बहुत मुश्किल होता है। और आजकल आप पब्लिक लाइफ में देखेंगे सब इसमें माहिर हैं, वकील अपने पक्ष की बात करेगा दूसरे की नहीं करेगा, नेता अपने पक्ष की बात करेगा दूसरे की बात नहीं करेगा, अपनी कमियों को गलतियों को छुपा जाएगा। तो ये सब लैक ऑफ इंटीग्रिटी है। एक बहुत अच्छी डेफिनेशन है, वाणी, विचार, वाणी और व्यवहार में एक रूपता, ए पर्सन हु इज इंटीग्रल, इंटीग्रिटी, इंटीग्रिटी का मतलब ही है इंटीग्रल, वो वही जो सोचता है जो समझता है वही कहता है और जो कहता है वही करता है। एक प्लेटो का, वो दिखावा नहीं करता, जैसा अंदर है वैसा ही बाहर बयां कर देता है। आपने अपने महात्मा गांधी की आत्मकथा पढ़ी होगी, कितनी सफाई से वो अपनी कमजोरियों को, अपनी बुराइयों को, अपनी गलतियों को साफ साफ उसमें स्वीकार करते हैं और वर्णन करते हैं। सत्यनिष्ठा का अगर कोई उदाहरण देखना हो तो उनकी आत्मकथा पढ़ना चाहिए। ज्यादातर हम अपने को जितने हैं उससे कहीं बढ़ा चढ़ा के पेश करते हैं, हमेशा दिखाते हैं कि हम बहुत अच्छे हैं, दूसरे बुरे हैं, हम बहुत अच्छे हैं। प्लेटो ने आज से 2000 साल पहले कहा था, द बेस्ट वे टू बिकम गुड इज टू बिकम व्हाट यू प्रिटेंड टू बी। जो चेहरा हम दुनिया को दिखाते हैं वही हम खुद हो जाएं तो सबसे अच्छे हो जाएंगे। सद्गुणों के दूसरे पक्ष पर चलें, फेयरनेस, निष्पक्षता, न्याय की बात, न्याय संगत बात करना, न्याय संगत व्यवहार करना। आज इसके विपरीत उदाहरण बहुत से मिल जाएंगे देखने को,
बेईमान निष्पक्ष पक्ष लेना, आप सबने इंटरव्यू बोर्ड्स अटेंड किए होंगे, विश्वास नहीं होता कि जो सिलेक्शन हो रहा है वो फेयर सिलेक्शन हो रहा है। ज़्यादातर लोग शक करते हैं कि इसमें घालमेल होता है, किसी का हक मार के अपना लाभ ले लेना। आज हम कट थ्रोट कंपटीशन की बात करते हैं, उसका शाब्दिक अर्थ यही है कि कंपटीशन में अपने फायदे के लिए अगर दूसरे का गला भी काटना हो तो मंजूर है, तो कहाँ से फेयर डीलिंग होगी। ये आज के जीवन का कटु सत्य है। और इस बात पर ध्यान दें कि जब ईमानदारी होती है, जब इंटीग्रिटी होती है, जब फेयर डीलिंग्स होती हैं, तो ऐसे व्यक्ति पर हम विश्वास करते हैं। आज विश्वास का माहौल हमारे देश से ख़त्म हो रहा है, कोई किसी का जल्दी विश्वास नहीं करता। इस कटु सत्य के लिए अंग्रेज़ी में लोग बड़े अच्छे अच्छे वर्ड्स फ्रेजेस कॉइन कर लेते हैं ताकि बुरा ना लगे, तो उसे कहते हैं कि देर इज़ अ ट्रस्ट डेफिसिट इन सोसाइटी। अविश्वास का वातावरण है, ये ज़रा कटु लगता है, इसलिए ट्रस्ट डेफिसिट कहा जाता है। उसी तरह आज की सोसाइटी में एक शब्द कॉइन हुआ है, पोस्ट ट्रूथ सोसाइटी, यानी झूठ बोलने को, झूठ कहने से ज़रा गंदा लगता है, पोस्ट ट्रूथ कहा जाए। तो ये सब दिखावा करके हम खाली अपने को ही धोखा देते हैं। व्यक्ति की अच्छाइयों में, ह्यूमन वैल्यूज़ में, ये सब वैल्यूज़ हैं, टू बी ए पर्सन ऑफ इंटीग्रिटी, टू बी पर्सन ऑफ कैरेक्टर, टू बी ट्रूथफुल, टू बी ऑनेस्ट, टू बी फेयर। तीसरी बात जिसे दायित्व बोध, हम अपनी जिम्मेदारियों को समझते हैं, जानते हैं, समझते हैं और उसी को, उसी का निर्वहन करते हैं, उसे पूरा करते हैं, ऐसे व्यक्ति को हम कहेंगे कि उसे दायित्व बोध है। तीन बातें हैं, अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अपनी जिम्मेदारियों को जानना, समझना, समझने का मतलब कि उसका क्या व्यवहार में तात्पर्य होगा, इनसे प्रेरित होकर हमें क्या करना चाहिए, और उस तरह से आचरण करना। बहुत सारे उदाहरण दिखाई देते हैं जहां वी सी इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर। हमारे प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या हैं एज एन इंजीनियर? एज ए डॉक्टर हमारी प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या हैं? नैतिक रूप से ये नैतिक जिम्मेदारियां हैं, ये हमारे सर्विस रूल में नहीं लिखा है, ये हमारी सभ्यता से आते हैं कि हमारी नैतिक जिम्मेदारी क्या हो। हम सब शिक्षक हैं, आप यही विचार करिए कि एक शिक्षक के रूप में हमारी क्या जिम्मेदारी है। अगर ब्रॉड टर्म्स में कहूँ तो हमारी जिम्मेदारी है कि हमको अपने देश का भविष्य तैयार करना है। हमारी कक्षाओं में हमारे देश का भविष्य पल रहा है, उसे सिर्फ इंजीनियरिंग पढ़ा देना ही हमारा काम नहीं है, उसे इस देश का एक अच्छा नागरिक बनाना, उसे इस देश का एक अच्छा व्यक्ति बनाना, ये सभी हमारा दायित्व क्षेत्र है। तो हम कितने ब्रॉडली अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज को डिफाइन करते हैं वो दिखाता है कि हाउ गुड ए पर्सन आई एम। उसी तरह से हमारे सामाजिक दायित्व क्या है, एक नागरिक के रूप में, एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी के नागरिक के रूप में, भारतवर्ष में हमारे आज भारतवर्ष के नागरिक होने के नाते हमारे क्या दायित्व हैं, हम उन्हें कहाँ तक जानते हैं, कहाँ तक समझते हैं और कहाँ तक उन दायित्वों का निर्वहन करते हैं, ये सवाल हमें आप अपने आप से पूछना होगा। इसी तरह हमारे पारिवारिक दायित्व हैं, घर परिवार में पिता माता के क्या दायित्व हैं, पुत्र के क्या दायित्व हैं, इनकी चर्चा हुई है, लेकिन आज हमें अपने सामाजिक और प्रोफेशनल दायित्व के बारे में, प्रकृति और पर्यावरण के बारे में हमारे क्या दायित्व हैं। अब प्रिंसिपल साहब ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात कही, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का भाव व्यवहार में तब आएगा जब हमारे अंदर प्रकृति और पर्यावरण के प्रति दायित्व का भाव होना चाहिए।
ये प्रकृति वो खाली रिसोर्स नहीं है कि हम जब चाहें उसका इस्तेमाल कर लें, अभी तक हमने ऐसा ही किया। वी इंजीनियर्स थिंक ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, यानी वो सभी चीज़ें जो इंडस्ट्रियल उत्पादन के लिए आवश्यक हैं वो सब रिसोर्स हैं हमारे लिए, उनका हम जैसा इस्तेमाल चाहें वैसा करते जाएं। उसके सारे परिणाम अभी सामने आ रहे हैं, जो बाढ़ आ रही है हर जगह बहता जा रहा है। जर्मनी में बाढ़ के मारे कई शहर बह गए, एक महिला वहाँ टीवी पे कह रही थी, वो दीज थिंग्स हैपन इन डेवलपिंग कंट्रीज, नॉट इन आवर कंट्री। तो जब भुगत रहे हैं तब पता लग रहा है कि हमने क्या किया। चौथी बात, इलैबोरेट करने का समय नहीं है, चौथी बात एक जिसे मैं शब्द यूज करूंगा, आंतरिक शुचिता, इंटरनल प्योरिटी। सामान्य कुछ मानवीय दुर्गुण हैं जिनसे हमें मुक्ति होनी चाहिए अगर हम अच्छे व्यक्ति बनना चाहते हैं। कुछ को गिनाते हैं, छल कपट, ईर्ष्या, द्वेष, स्वार्थ, अहंकार, ये सभी हमारे हमारे पारंपरिक शब्दावली में इनको इनके ऊपर बहुत चर्चा हुई है कि कैसे ये हमारे मन को प्रदूषित करते हैं और हमें मानव होने से थोड़ा नीचे गिरा देते हैं, हमारा व्यवहार असभ्य हो जाता है इनके कारण। एक बहुत कॉमन चीज आज दिखाई देती है, दोष दृष्टि, फॉल्ट फाइंडिंग। हर चीज में तात्पर्य ये होता है कि ये सारी गलतियां दूसरों में है, मेरे में नहीं है। हम सभी चाहते हैं कि सब और अच्छे हो जाएं, हम अच्छे नहीं होंगे। अच्छाई का वातावरण, इन मूल्यों की स्थापना देश में होती जब हम व्यक्ति के रूप में स्वयं अपना आत्मनिरीक्षण निरीक्षण करते हैं, सेल्फ एनालिसिस करते हैं, और तब देखते हैं कि हमारी क्या कमियाँ हैं। ज़्यादातर मेरा मानना है कि जो दोष हम दूसरों में देखते हैं वो हमारे अंदर होते हैं, इसीलिए वो रेजोनेंस पाके हम उनको ज़्यादा अच्छी तरह से देख पाते हैं। तो जब भी मन में ऐसा भाव आए, मैं तो कोशिश करता हूँ कि वही तो मेरे अंदर भी तो नहीं है, और अक्सर मैं पाता हूँ कि हाँ वही मेरे अंदर भी दोष है। तो अच्छा व्यक्ति बनने के लिए अच्छी चीज़ों को, और पाँचवीं और अंतिम चीज़ कहना चाहूँगा, आत्मसंयम, अपनी इच्छाओं पर, अपनी सेंसुअल प्लेजर्स पर, अपनी भौतिक सिलोन, इनसे भी नीचे चले जाते हैं। तो आज जरूरत है ऐसे सच्चरित्र और संवेदनशील लोगों के निर्माण की, और ऐसे लोगों का निर्माण करना हम शिक्षकों का दायित्व है। कुछ और बातें, ये तो मैंने बताई, ये बातें जो चर्चा की कि एक अच्छे व्यक्ति कॉलेज का दे उसे अपनी सर्विसेज देंगे, तो हम अपने कैरियर के लिए, अपने परिवार के लिए, फिर उसके बाद मौज मस्ती, खाली काम वही नहीं है, मौज मस्ती, घूमना, हॉलीडेज में विदेश जाना, फाइव स्टार कल्चर, ये भी हमारे, इसे उपभोक्तावाद कहें या भोगवाद कहें, ये हमारी संस्कृति का अंग बनता जा रहा है, ये हमारा जीवन लक्ष्य है। तो यदि हमने ये लक्ष्य बना लिया है शुरू से ही और उसी के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं, तो हम इस बात की नैतिक और मानवीय मूल्यों की चिंता नहीं करेंगे, क्योंकि दीज विल बी सीन एज अ रोड ब्लॉक्स टू माई फास्ट ट्रैक कैरियर ग्रोथ। थोड़ा और आगे बढ़ें तो थोड़ा रिफ्लेक्ट करते हैं, खासकर जब लोग मिडिल ग्रुप में पहुंचते हैं, नहीं पैसा ही जीवन में सब कुछ नहीं, गूगल मीट ने यूट्यूब में लाइव, व्हाट वी रियली वांट टू बी हैप्पी। अरे हम केवल जीवन में सफल ही नहीं होना चाहते हैं आर्थिक रूप से, हम सुखी भी होना चाहते हैं। यूट्यूब, हां, એટલે यूट्यूब पर ख्याल आता है कि सुख कैसे मिलता है यूट्यूब पर, उसके ऊपर भी कुछ लोग होते हैं, क्योंकि ठीक है हम तो बहुत अच्छी तरह रह लिए, बहुत सफल हुए जीवन में, बहुत सुख लिया, लेकिन मेरी जिंदगी का दूसरों के लिए क्या अर्थ है? What meaning my life has for others? तब हम जीवन में
जहाँ मेरी खुशी अपनी खुशी से नहीं होती, उससे होती है कि हम दूसरों को कितना खुश करते हैं, उनकी जिंदगी में हमने क्या वैल्यू ऐड किया, दैट इज अ सोर्स ऑफ सेटिस्फेक्शन टू मी। देखो कि भाई मारे पर्सनल बोलवानो के गया तो ना मैंने बीपी थे जो 200 बीपी थे जो बहुत प्रॉस्पेरस लॉयर थे चालू और माने आखो होस्ट वो चाहते तो बहुत अच्छी जिंदगी जी सकते थे चालू से प्रोग्राम, लेकिन वो सब छोड़ के वो गांधी जी के अनुयायी बन के स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े। अंत में उन्होंने क्या पाया? बैंक बैलेंस नहीं बनाया। महात्मा गांधी मरे तो एक ब्रिटिश व्यक्ति ने एस्टिमेट किया कि उनकी नेट वर्थ जो वो छोड़ के गए वो कितनी थी, कुल जोड़ जाड़ के 5 या 7 पाउंड, एक घड़ी, एक चश्मा, 2 लंगोटी और एक पैर में चप्पल। दैट वाज ऑल द थिंग व्हिच ही लेफ्ट बिहाइंड। लेकिन महान, सदियों तक याद करेंगे, कुछ इन्हें महान लोग कहते हैं। यह हमारी प्रेरणा स्रोत है। हम सभी तो महान शायद न बन पाए, लेकिन जीवन में कुछ अंश तक तो कर ही सकते हैं, किसी को सुखी बनाकर, किसी की सहायता करके, किसी सामाजिक समस्या का हल करके। तो मित्रों, अगर हमें अपनी इस जीवन दृष्टि को, संकुचित जीवन दृष्टि को, जिसमें हम सिर्फ अपने पैसे, अपनी सफलता, अपने सुख पर ध्यान देते हैं, थोड़ा विस्तार करें, तब समझ में आएगा कि ये नैतिक और मानवीय मूल्य क्यों जरूरी है। और थोड़ा और विचार करें तो जीवन में भौतिक सफलता के लिए भी नैतिक मूल्यों का होना बहुत ज़रूरी है। आपको एक छोटा सा उदाहरण देके ख़त्म करना चाहूँगा। मैं कुछ दिनों तक, मेरे एक मित्र थे प्रोफेसर चक्रवर्ती IIM कलकत्ता में, वहाँ उन्होंने एक मैनेजमेंट सेंटर फॉर ह्यूमन वैल्यूज़ 1992-93 कभी रखा था। एक साल के मुझे भी वहाँ विजिटिंग प्रोफेसर बुलाया था। वो चक्रवर्ती साहब वर्कशॉप्स ह्यूमन वैल्यूज़ पर करते थे सीनियर प्रोफेशनल्स के लिए, काफ़ी दिनों से कर रहे थे। और वो हर वर्कशॉप में एक सवाल, फीडबैक के लिए कुछ सवाल पूछते थे। उनमें एक सवाल ये होता था, Do you think in order to rise in your career you had to compromise on your personal values? और जो आंसर आते थे उन्होंने टेबुलेट करके रखा था करीब पिछले 5 साल का। और जिस वर्ष में वहाँ था उस समय एक वर्कशॉप उन्होंने कंडक्ट किया था वेस्ट बंगाल के पब्लिक सर्विसेज के लिए, प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस के लिए जो ऑफिसर्स सेलेक्ट हुए थे, अभी सेलेक्ट हुए थे, उनकी ट्रेनिंग चल रही थी, उसका 3 दिन का एक वर्कशॉप वहाँ पर किया गया था। 50-60 लोगों ने इसमें भाग लिया होगा। वहाँ भी ये सवाल पूछा गया था, डू यू थिंक यू विल हैव टू कॉम्प्रोमाइज ऑन योर वैल्यूज इन ऑर्डर टू राइज हाई इन योर कैरियर? और उन्होंने आंकड़े इन दोनों के, पिछले 5 साल के टॉप पे जो लोग पहुँचे थे उनका, और ये जो नए रिक्रूट थे इनका आंकड़ा उस एक वैलिडिक्टरी फंक्शन में प्रस्तुत किया। तो उसमें ये निकला कि जो नए लोग थे उनमें से 80% ने यह कहा था कि यस वी विल हैव टू कॉम्प्रोमाइज ऑन योर वैल्यूज टू राइज हाई इन द कैरियर। और जो 5 साल के, 50 साल के ऊपर के सीनियर प्रोफेशनल थे उनमें 80% ने यह कहा था कि नो वी रोज इन आवर कैरियर बिकॉज वी डिड नॉट कॉम्प्रोमाइज ऑन आवर वैल्यूज। ये एक एम्पिरिकल एविडेंस है ये दिखाने के लिए कि आज सफल होने के लिए, आगे बढ़ने के लिए और ऊंचाइयों को छू लेने के लिए इंटीग्रिटी, ऑनेस्टी, फेयर डीलिंग्स, सिंपैथी फॉर अदर्स इज मोर वैल्यूएबल देन मैनिपुलेशन और सेल्फिशनेस और ए वेरी फोकस्ड सेल्फ ओरिएंटेड अप्रोच। तो एक ये विवरण आपके सामने मैंने छोटा सा प्रस्तुत किया है उस दृश्य का कि ह्यूमन वैल्यूज को आज हम अगर बच्चों को पढ़ाने के लिए लिखते हैं तो किन चीज़ों की हमें चर्चा करनी पड़ी, हमें कोशिश करनी होगी
खाली वैल्यूज की बात कर देने से ही नहीं होगी, उनके मन में ये स्थापित करने के लिए भी आवश्यकता होगी कि क्यों ये तुम्हारे लिए आवश्यक है, तुम्हारी खुशी के लिए, तुम्हारी संतुष्टि के लिए, तुम्हारे जीवन की सार्थकता के लिए आवश्यक है, कैसे ये हमारे देश हमारे समाज को आगे बढ़ाने के लिए आवश्यक है, और क्यों उसके अभाव में हमारी ग्रोथ रुकी हुई है, हमारे जीवन में वो खुशियाँ नहीं हैं, वो खुशहाली जनजीवन में भी नहीं है जो हम चाहते हैं और जो हम पा सकते हैं, जिसकी हमारे में कैपेसिटी है। मित्रों, इन शब्दों के साथ 11:15 हो गया और बोरा जी हमारे सामने प्रस्तुत हो गए हैं, तो इनको देखते हुए मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपको, नमस्कार, प्रणाम, वंदन। आपने बहुत बढ़िया हम बच्चों को सिखाया, समझाया, और मैं ऑडियंस में हमारे साथ जो हमारे साथ पार्टिसिपेंट है उनको कहना चाहूँगा, सबसे पहले एक मेरा रिक्वेस्ट है कि हमारी जो YouTube लिंक है उसमें लाइव प्रसारण हो रहा है कार्यक्रम का, उसमें मैंने चैट बॉक्स में मैसेज लिखा है, उसमें अटेंडेंस ऐसा कोई रिजिडली नहीं है, लेकिन हमारे साथ कितने पार्टिसिपेंट स्टूडेंट्स वगैरह जुड़े हैं, चाहे वो एक्सपर्ट हो वो भी भर सकते हैं, तो अटेंडेंस का लिंक मैंने दिया हुआ है गूगल फॉर्म का, तो सभी लोगों से ये मेरा नम्र निवेदन है कि अपना अटेंडेंस, उसमें सिर्फ आपको आपका नाम, मोबाइल नंबर, और अगर विद्यार्थी है तो उसको उसका आईडी नंबर, इतनी एक दो चीज़ ही लिखनी है। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि YouTube में हमारा जो लाइव प्रसारण हो रहा है वो लिंक में आपको अटेंडेंस का गूगल फॉर्म का सीट मिल जाएगा, और दूसरा हमारे साथ अभी गूगल मीट, उसमें जो हमारे पार्टिसिपेंट है उसमें से किसी को भी त्रिपाठी सर को कुछ भी पूछना है, बातचीत करना है, जैसे हमारे साथ यशपाल है, फिर हमारे साथ बहुत सारे पार्टिसिपेंट बाहर से भी जुड़े हुए हैं, तो वो सभी से मैं कहूँगा कि कुछ भी त्रिपाठी सर को कुछ पूछना चाहेंगे तो मैं ओपन करता हूँ माइक, अपना माइक अनम्यूट करें और सर से पूछे। हाँ हाँ, स्वागत है, स्वागत है, मैं आई विल वेलकम दैट। यस, हाँ यशपाल। हेलो सर, सो माय नेम इज यशपाल परमार एंड आई एम सेकंड ईयर मैकेनिकल स्टूडेंट एट बीवीएम कॉलेज। एंड सर, इफ यू रिमेंबर दैट सत्येंद्र दुबे वाज अ सिविल इंजीनियर एंड ही वाज किल्ड फॉर जस्ट राइजिंग हिज वॉइस अगेंस्ट कंस्ट्रक्शन। ड्यू टू such an incident, the human values in the society is decreasing now. So what should we think when we read that type of news or hear that type of news? So I very, very much thank you very much for raising the practical question. Our value climate in the society is such that good persons are being punished today. Not only being punished, they are being hounded out, they are being even killed. It shows in a good society. See, being good as a person is one thing, but am I audible? No, no, sir. I am not telling to you. My peon, he is making noise of chair. So shall I unmute you? No. Myself. You continue, sir. Tripathi, sir, you continue, achha, please. Oh, sir. So, a good person living in a bad society, this is the example of that. In my analysis, I have chronicled many such cases where people have suffered because of their values. True. Same thing happened before the independence. How many people were jailed, killed, murdered for the sake of gaining independence? But did they stop? We live in a country where we are ready to sacrifice ourselves for the sake of gaining a higher goal for society and for the country. So a sense of dedication and a sense of readiness. See, everybody doesn't get killed, even amongst engineers. It doesn't happen. In fact, there is a respect for people who live with integrity, who do not compromise with integrity.
I'm reminded of a short story by famous Hindi writer Prem Chand. उन्होंने कहानी लिखी है नमक का दरोगा, पता नहीं आपने पढ़ी है नहीं, पर हमने पढ़ी है। उसमें बहुत पहले की बात है, उन्होंने यही लिखा था कि कैसे एक ऑनेस्ट आदमी को पनिश किया गया, सरकारी नौकरी से निकाल दिया गया, लेकिन जिस आदमी के खिलाफ उन्होंने एक्शन लिया था, कुछ दिनों बाद वो स्वयं उनके पास आया और उनके अपने पूरी स्टेट का मैनेजर नियुक्त किया, कहीं ज़्यादा ऊंची सैलरी दे के। तो इन द एंड प्रोटेक्ट होते हैं। तो मुझे तो लगता है कि कुछ विरोध करने की क्षमता, मैं एक तो कहूँगा कि भाई तुम मेरे बच्चे के समान हो, तो हमेशा थोड़ी एक अच्छाई के साथ साथ चतुराई भी होनी चाहिए कि कैसे अपने को टैक्टफुली ऐसा रखा जाए कि ऐसी परिस्थिति ना आ जाए कि मेरे साथ ऐसा दुर्व्यवहार भी हो सके, उसका भी एक अंदाज़ा लगा लेना चाहिए। लेकिन हर परिस्थिति ऐसी नहीं होती, हम अगर इसी से डरते रहेंगे तो देश का समाज का भला नहीं कर पाएंगे। और अगर कोई नहीं ऐसा करेगा, सभी के लिए अगर ये उदाहरण मान लीजिए कि हम एक प्रेरणादायक उदाहरण दे दें, भाई सब चुपचाप बैठे रहो, जैसा हो रहा है वैसा होने दो, ये भी तो हम स्वीकार नहीं कर सकते। लेकिन टैक्ट के साथ करके कभी कभी थोड़ा, एक मैं अभी जीवनी पढ़ रहा था एक IAS ऑफिसर की, उस जमाने के थे जबकि मुरारजी देसाई चीफ मिनिस्टर थे बॉम्बे के, गुजरात उस समय बॉम्बे का ही हिस्सा था। उस समय फिएट कार जो बनती थी वो इतनी ज़्यादा डिमांड में थी कि उसके लिए रोस्टर बनाया जाता था, सरकारी IAS ऑफिसर थे, कि सरकार में किसको फिएट कार मिलेगी उसका प्रायोरिटी लिस्ट बनाया जाता था, सब लोग एप्लीकेशन भेजते थे, 100 लोगों की लिस्ट उन्होंने सरकार के लिए दी थी। उनकी 100 लिस्ट पूरी हो गई तो उन्होंने कहा कि अब सबको अलॉट करेंगे। मिनिस्टर ने कहा नहीं नहीं नहीं, दूसरे मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा नहीं, हम तो आउट ऑफ टर्न, हमें देना पड़ेगा अलॉटमेंट। उन्होंने कहा ये कैसे होगा, जिन्होंने पिछले से इंतज़ार कर रहे हैं उनको छोड़ के हम कैसे दूसरे को अलॉट कर दें। बोले नहीं, तुम राजनीति में हो, नहीं जानते हो कितना ज़रूरी है हमारे लिए करना। तो वो बड़े सोच में पड़े, फिर उन्होंने कहा, ये लोग बहुत चतुर होते हैं, कि सर आपको कितने ऐसे लोगों को ओबलाइज करने की ज़रूरत होगी। उन्होंने कहा 20 लोगों की ज़रूरत होगी। उन्होंने कहा ठीक है, उन्होंने जी लिस्ट बनाई, उसमें 20 पहले 1-20 ब्लैंक छोड़ दिए और 21वें से लेके 100 तक स्ट्रिक्टली अकॉर्डिंग टू दी मेरिट लिस्ट उन्होंने प्रिपेयर कर दी और कहा ठीक है आप 20 नाम आप इसमें भर लीजिए। तो एक टैक्ट उन्होंने ऐसा अपनाया कि अपना भी इंटरेस्ट सेफ गार्ड कर लिया उन्होंने और जो मेजॉरिटी थी कम से कम उसका इंटरेस्ट सेफ गार्ड हो गया। तो कभी कभी इस तरह के टैक्ट की भी ज़रूरत होती है जो कि विकसित होने के क्रम में हम देखते हैं। लेकिन सामान्य परिस्थिति में बहुत कम ऐसी सिचुएशंस आती हैं जहाँ के आप ये उदाहरण दे रहे हैं। हम चूँकि आंतरिक रूप से विकसित नहीं होते, स्ट्रॉन्ग नहीं होते, हमारा चरित्र नहीं विकसित होता, हम समाज की दूर की नहीं सोचते, सिर्फ अपनी सोचते हैं, इसलिए हिचक जाते हैं सही काम के लिए स्टैंड लेने से। इतनी बात मैं आपसे शेयर कर सकता हूँ। बहुत शुक्रिया सर। अभी हम घड़ी को देखते हुए आपका वक्तव्य यहाँ पे समाप्त करते हैं। तो BVM इंजीनियरिंग कॉलेज की तरफ से, हमारे सारे इंस्टीट्यूट की तरफ से और हमारी जो मातृ संस्था है चारुकर विद्या मंडल, हमारा जो मंडल है वो सभी की तरफ से मैं आपको बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं आपको आप यहाँ पे आप वीडियो में देखेंगे, मैं आपको प्रणाम करता हूँ और हम सभी लोग हम आपको प्रणाम करते हैं और आप हमें यह आशीर्वाद दें कि हम अपनी यात्रा में आगे बढ़ते रहें। आपका जनरेशन, उसके बाद मेरा जनरेशन, मतलब हमारा जनरेशन और उसके बाद हमारे जो बच्चे हमारे साथ है, उन सभी का ह्यूमन वैल्यूज का एक यूनिवर्सल विकास हो, ऐसा आशीर्वाद। और हम भगवान से भी यह प्रार्थना करेंगे। मेरा मेरी कामना है कि शुभकामना है कि आप इस मार्ग में आगे बढ़ें। धन्यवाद जी सर। तो अभी हम 5 मिनट का ब्रेक लेंगे ताकि, क्योंकि सुबह 10 बजे से ये सेशन चल रहा है। और त्रिपाठी सर आपको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, शाम तक प्रोग्राम चलेगा 6 बजे तक, तो जुड़े रहें। दूसरे जो एक्सपर्ट हमारे विचार शेयर करेंगे अपना, तो वो आप लाभ लें।
अगर आप फ्री हैं तो। मैं थोड़ी देर के लिए आ जाऊंगा, ज्यादा देर तक बैठना भी मुझे दिक्कत करती है, आपको मैं बिल्कुल अभी आगे किसका है? आगे सुरेश पटेल सर हैं, जो हमारे पहले जो गुजरात में यूनिवर्सल जो मध्यस्थ दर्शन के ऊपर आधारित है। तो फॉर्चुनेटली इट वॉज द मीटिंग ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ IITs बिफोर सम इयर्स एंड दे डिसाइडेड टू इम्बाइब द ह्यूमन वैल्यूज इन द स्टूडेंट्स पर्टिकुलरली इन ऑल द स्ट्रीम्स। सो एट नेशनल लेवल दे सजेस्टेड टू MHRD एंड AICTE and at that time minister of MHRD was Prakash Javadekar ji. So they insist to all the universities of the India. As a part of that, that came to Gujarat and GTU, Gujarat Technological University. As a part of that, GTU conducted so many programs, and previously Suresh Patel sir was the Gujarat level coordinator for that, and I was a beneficiary. मैंने उनके साथ सात दिवसीय आवासीय GTU में चांदखेड़ा में उनके साथ तालीम लिया। उसके बाद VGC चांदखेड़ा, उसमें योगेश भाई उपाध्याय सर ने वही सब्जेक्ट पे 3 दिन का तालीम दिया। तो वो सुरेश पटेल सर अभी एक हमारे बीच में रिसोर्स पर्सन के हिसाब से हैं, तो वो UHV यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज उसके ऊपर अपना वक्तव्य देंगे। ठीक है, मैं 15 मिनट में आ जाऊंगा। ठीक है, थैंक यू सर। ऐसे 5 मिनट का ब्रेक है, आप 15 मिनट के बाद जुड़ जाइए सर। ओके जी सर, थैंक यू वेरी मच। ऑल पार्टिसिपेंट, मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ, हमारी YouTube की जो लिंक है उसमें अटेंडेंस का मैंने गूगल लिंक दिया है, आप भरें। तब तक 5 मिनट ब्रेक, उसके बाद में सुरेश पटेल सर जी हमारे बीच में हैं, 5 मिनट के बाद हम उनका सेशन चालू करेंगे। तब तक ये मैं ब्रेक का स्क्रीन लगाता हूँ। पाँच मिनट का ब्रेक के बाद हम नेक्स्ट सेशन चालू करेंगे। મંડે લંચ બ્રેકમાં આવજો, તો પછી હું તને શિડ્યુલ જોઈને કહું। અત્યારે આ એક વર્લ્ડ લેવલનો કાર્યક્રમ ચાલી રહ્યો છે, મને વાંધો નથી, આઈ એમ બિઝી વિથ લંચ બ્રેક। બે વાગે, 2 થી 2:45 લંચ બ્રેક। સોરી હા ભાઈ, એટલે આઈ એમ બિઝી વિથ, આ બહુ મોટો કાર્યક્રમ। Thank you.